तो दोस्तों, आज सबसे पहले हमने हमारी मुर्गी को बाहर छोड़ दिया था घूमने के लिए, और दोपहर का वक्त था इसलिए। बाद में हमारे बर्ड्स का दाना और पानी का, तो सबसे पहले हमें बर्ड्स को दाना देना था। इस वाले केज में जो पेयर है हमारा, उनका भी दाना का, तो सबसे पहले हमें बर्ड्स को दाना देना था। दाने में हमने बर्ड्स को मिक्स सीड का ही दाना प्रोवाइड किया था और सॉफ्ट फूड ऐड किया था, क्योंकि गर्मी का मौसम चालू है। बाद में हमने हमारे डक्स को भी दाना केज में ही दे दिया था, दाना और पानी। इस वाले केज में जो बर्ड्स है देख सकते हैं, इनको दाना के बर्ड्स काफ़ी मज़े से दाना खा रहे थे। इस वाले केज में भी जो बर्ड्स हैं इनको भी दाना देने होता। सो दोस्तों, आप भी अपने बर्ड्स को सॉफ्ट फूड का दाना प्रोवाइड करे, क्योंकि गर्मी का मौसम चाले। सो दोस्तों, आपको वीडियो पसंद, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।